अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। ये देख सकते हैं आप बडीज जो घर के होम ब्रीडर के पट्टे हैं। ये माशाल्लाह से येलो भी इसमें आए हैं, ग्रीन भी आए हैं, एक ब्लू आया है। और जैसा कि आप देख सकते हैं सर्दियों का मौसम चल रहा है और अभी रात के टाइम मैं ये वीडियो व्लॉग कर रहा हूँ। तो इसे पालना अच्छा शौक है, बुरा शौक नहीं है। आप देख सकते हैं ये होम ब्रीडर के बच्चे हैं और ये अभी खामोश इसलिए बैठे हैं कि रात का टाइम है। वैसे तो ये बहुत शोर मचाते हैं। ये आप देख सकते हैं, ये बहुत खूबसूरत है। देखिएगा जरा, ये इसका खुराक है, कैल्शियम डालते हैं। अगर किसी को पूछना हो तो कमेंट में पूछे। तो जी ये आ गया हमारा घर का ब्रीडर, ये ग्रीन मेल है और येलो अल्बानो इसकी फीमेल है जो इस वक्त मटकी में बैठी हुई है। और ये बाहर बैठा हुआ है, शायद इसके फीमेल ने अंडे दिए हो। हाँ दिख रहा है, माशाल्लाह से एक अंडा तो दिख रहा है, शायद एक और भी हो। क्रॉसिंग टेस्ट ने की थी, ये दोनों क्रॉस हुए थे और इसका रिजल्ट इंशाल्लाह अच्छा आएगा। मज़ीद मालूमात के लिए या इस तरह मुर्गों की या एनिमल्स या पेट्स की बीमारियों के बारे में जानने के लिए, या अगर ये ब्रीड या क्रॉस ना करे तो उस सूरत में आप क्या कर सकते हैं, तो ये आपको मैं बताऊंगा।